वाई वाई7 प्राइम 2018। इस पर पर भी लगे हुए, ठीक है। तो उसको आप कैसे फॉर्मेट करोगे तो मैं आपको तरीके से कहता हूँ। पर भी रिमूव करना है, जीमेल आईडी है इस पर, ठीक है। पहले मैं इसको आगे लेके जाता हूँ ताकि आप लोग को नज़र आए इस पर भी है या नहीं है, आप लोग को नज़र आएगा। अभी वाईफाई ऑलरेडी मैंने कनेक्ट किया है। ये देखो इस पेपर भी लगे हुए, ठीक है। अब ऐसे आप बैक वापस आ जाओ थोड़ा, ठीक है। तो ये टिक मार्क आप करना है, सेटअप इज एन्यू। अच्छा दोस्तों, तो सॉरी कस्टमर है, तो मैं वीडियो को स्टॉप किया था, यानी कि फ्यूज़ किया था। तो इसके बाद जो ना आप लोग ये जो फॉरगेट पासवर्ड है इसको क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद जो है ना आपको ये अकाउंट चेंज रिक्वेस्ट इसको सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसके बाद जो है ना तकरीबन ये वाला है स्टेटमेंट अबाउट हुआवी आईडी एंड प्राइवेसी। मैं इसको ट्राई करता हूँ। अच्छा, इसके बाद जो है ना आप लोग क्या करना है, इधर होल्ड रखना है यानी बिल्कुल, और इसके बाद शेयर करना है, ठीक है। और इसमें जीमेल, इसको इस आइकन को जो है ना, इसको आपको इस आइकन को होल्ड करना है, ठीक है। सॉरी कस्टमर है दुकान शॉप में तो ज़्यादा बातें करता है, तो सॉरी। तो इसके बाद जो है ना आप लोग को ये जीमेल आइकन इस पे होल्ड सॉरी ये क्लिक हो गया, क्लिक नहीं करना है, ठीक है। इसको होल्ड करना है, ठीक है। इसको इस तरह से शेयर आएगा, शेयर क्लिक करना है और शेयर के बाद इसको होल्ड करना है, ठीक है। इस साइड पे आ गया, होल्ड करने के बाद आपको ये नोटिफिकेशन क्लिक करना है, ठीक है, ओके। इसके बाद जो है ना आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। अभी कस्टमर है, सॉरी मैं वीडियो यूज़ करता हूँ, फिर कस्टमर आया। अच्छा दोस्तों, सॉरी कस्टमर ज़्यादा है शॉप में तो इसलिए वीडियो फिर यूज़ किया था। इसके बाद जो है ना ये मोर सेटिंग क्लिक करना है, मोर सेटिंग, ठीक है। मोर सेटिंग के बाद ये कॉर्नर में जो 3 डॉट है इसको क्लिक करना है, 3 डॉट्स, ठीक है। इसमें जो है ना ये मैनेज अकाउंट तकरीबन क्लिक करना है, ये वाला है, हाँ ये वाला है, ये मैनेज अकाउंट क्लिक करेगा इसमें जो 3 डॉट्स है। तो इसमें अभी आपको अकाउंट सेलेक्ट करना है, ठीक है। अकाउंट सेलेक्ट करने के बाद आपको अभी मैं आपको बताता हूँ सिक्योरिटी, और जो सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी है इसको सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसके बाद आपको ये मोर, तकरीबन ये मोर है, इसको सेलेक्ट करना है, हाँ बिल्कुल। इसमें आप लोग को आना है डिवाइस एडमिनिस्टर में, ठीक है। तो ये जो फाइंड माई डिवाइस है, सॉरी ये नहीं, ये इसको सेलेक्ट करना है और इसको डीएक्टिव करना है, ये डीएक्टिव, ठीक है। ये डीएक्टिव हो गया। इसके बाद आपको क्या करना है, फिर इसके बाद बैक आना है, और बैक आने के बाद आपको इस पर सिक्योरिटी लगाना है, ठीक है। सिक्योरिटी कोड, इस पर सिक्योरिटी कोड अभी मैं चेक करता इधर है, ठीक है। ये स्क्रीन लॉक पासवर्ड अभी मैं सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। तो अभी मैं इस पर लॉक लगाता हूँ, ठीक है। लॉक मैंने लगा लिया, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, बैक आना है, और बैक आने के बाद इसको है ना, इसको जो पासवर्ड है इसको रेस्ट करना है, ठीक है। तो सिस्टम में आना है, तकरीबन इधर इसका रेस्ट इधर है, ये रेस्ट है, ठीक है। अच्छा तो इसके बाद ना आपको रेस्ट सेटिंग करना है, ठीक है। तो इसको भी मैं इसको रेस्ट सेटिंग करता हूँ, ठीक है। आजकल थोड़ा मोबाइल लेने वाला ज़्यादा हो गया, कस्टमर है तो मोबाइल भी ले रहे हैं और कस्टमर भी आ रहे हैं, तो इसलिए सॉरी वीडियो में ज़्यादा वॉइस यानी कि लोगों की आवाज़ ज़्यादा आएगी। अब ये रेस्ट हो जाएगा तो उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको तरीके से कहता हूँ।
इसके बाद जो है ना आप लोगों को मोबाइल रिस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल रिस्टार्ट करो, थोड़ा इंतज़ार करो, ठीक है। अच्छा दोस्तों, इसमें अभी थोड़ा काम बाकी है, ठीक है। ऐसे नहीं कि आप लोग समझ के बस ये स्टार्ट हो गया, नहीं, अभी इसमें थोड़ा काम बाकी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो लास्ट तक देखो, ठीक है। तो अभी तो इसको ये आगे चला गया, ठीक है, लेकिन इसे आपको क्या करना है, सिस्टम में आना है, ठीक है। और सिस्टम में अबाउट क्लिक करना है, ठीक है। अबाउट में आप लोगों को सीधे आना है, ये जो बॉइल्ड नंबर है, ठीक है। तो इसके ये देखो, इधर ये डेवलपमेंट ऑप्शन नहीं आता है, डेवलपमेंट ऑप्शन नहीं आता। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अच्छा इसके बाद जो है ना ये बॉइल्ड नंबर, इसको 3 4 5 बार क्लिक करना है, ठीक है। ये देखो यू न्यू डेवलपमेंट, ठीक है। तो आप इसको बैक चले जाओगे ना, बैक चले जाओ, बैक वापस आओ, बैक, तो आपको इधर ये डेवलपर ऑप्शन आएगा, ठीक है। ये देखो, ये पहले नहीं था, अभी आ गया, ठीक है। तो इसमें आपको ओएम अनलॉक करना है, ठीक है। ओएम अनलॉक, ये देखो ओएम अनलॉक इसको, ठीक है। ये दोबारा मैं आपको दिखा दूँ, ये देखो ये ओएम अनलॉक, इसको इनेबल करना है, ठीक है। इसके बाद आपको बैक आना है, ये रीसेट करना है, और ये फैक्ट्री डेटा रीसेट इज ऑल, ठीक है। इसको मैं अरेस्ट पूर्ण करता हूँ, ठीक है। अभी आगे चला जाएगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों, ये स्टार्ट हो गया। अभी मैं इसको आगे लेके जाता हूँ, ठीक है। एग्री एग्री एग्री, लेटर, एग्री टू ऑल, स्केप। इसमें सिम पड़ा है, इसकी वजह से बहुत टाइम ले रहा है, तो मैं सिम निकालता हूँ इससे। फिर मैं इसको स्किप करता हूँ, ठीक है। स्किप के बाद ये आगे चला जाएगा, क्योंकि सिम पड़ा था तो इसकी वजह से वो चला था, ठीक है। स्किप स्किप, ये है नेट नो, स्किप, गेट स्टार्ट। ये दोस्तों आपके सामने ये स्टार्ट हो गया, ठीक है फ्रेंड। शुक्रिया दोस्तों।